आज का हमारा टॉपिक है कि अपने बच्चे को आप दमा से कैसे महफूज रख सकते हैं। आमतौर पे अगर आपके 5 साल से कम उम्र का बच्चा है और उसको बार बार एलर्जी होती है, स्किन एलर्जी होती है या फिर खांसी, नज़ला, जुकाम, उसको एक सर्दियों में 3 दफा से ज्यादा अटैक्स होते हैं, तो इन बच्चों में सबसे ज्यादा चांस होता है कि उनका 5 साल की उम्र के बाद 6-7 साल की उम्र तक पहुंचते पहुंचते वो उनकी ये एलर्जी दमा में तब्दील हो जाती है। तो आपका जानना ये जरूरी है कि आप अपने बच्चे को इस दमा के मर्ज से कैसे बचा सकते हैं। उसके लिए जरूरी है कि आप उसको इन एलर्जी के अटैक से बचाएं। और एलर्जी के अटैक से बचाने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है, जैसे मैंने अपनी पिछली वीडियो में बच्चों के जरिए पैगाम दिया था,